हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। मैं हूं आशीष कुमार। ग्रुप डी का पेपर देखो नज़दीक आता जा रहा है, तो हम कुछ साइंस के एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की बात करते हैं। आज सारे विषय में साइंस के चारों सब्जेक्ट से कुछ कॉमन क्वेश्चन हैं, तो आज उन सबको डिस्कशन करते हैं। देखते हैं क्या क्या हमें समझ आता है उन सब में। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, इंसुलिन के इंजेक्शन कब दिए जाते हैं? आप सबको पता है इंसुलिन क्या है। हमारे पिट्यूटरी ग्लैंड से निकलने वाला एक स्रावित द्रव है। जब इसे अब आर्टिफिशियली बनाया जा चुका है, तो जब हमें डायबिटीज़ हो जाती है, यानी रुधिर में शर्करा का स्तर अधिक हो जाता है, तब हमें इंसुलिन के इंजेक्शन दिए जाते हैं। तो डायबिटीज़ में इंसुलिन के इंजेक्शन दिए जाते हैं ताकि इंसुलिन का स्तर बना रहे और डायबिटीज़ नॉर्मल रहे, कंट्रोल रहे। अगला क्वेश्चन, जंतुओं में निम्न में से कौन सा जनन नहीं होता है? तो जंतुओं में अलैंगिक जनन नहीं होता है, बाकी दोनों लैंगिक और कायिक जनन होते हैं। तो पादपों में अलैंगिक जनन होता है। पादपों पर लैंगिक और कायिक जनन नहीं होते, उनमें अलैंगिक जनन नहीं होते। तो जंतुओं में अलैंगिक जनन नहीं होते। अगला प्रश्न, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट तो किसके तुल्य होता है, मतलब किसके बराबर होता है? तो 1.6 × 10⁻⁹ कूलम के बराबर होता है। तो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है 1.6 × 10⁻⁹ कूलम के बराबर। अगला प्रश्न, अमीनो अम्ल को राइबोसोम्स तक पहुंचने का काम कौन सा आरएनए करता है? आप सबको पता है आरएनए कई प्रकार के होते हैं, mRNA, tRNA, rRNA होते हैं। तो इन सब में राइबोसोम्स तक पहुंचने का काम जो अमीनो एसिड है, जो हमारी प्रोटीन का बेस होता है अमीनो एसिड, तो उसे राइबोसोम्स तक tRNA का काम होता है पहुंचाने का। ट्रांसपोर्ट आरएनए जिसे बोलते हैं, ये tRNA का काम होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, नौशादर और नमक के मिश्रण को अलग करने की विधि क्या है? नौशादर और नमक, ये मिश्रण बेसिकली होता है। तो नौशादर ऐसा होता है जिसका गर्म करने पर ये सीधा द्रवावस्था में ना बदल के सीधा गैस अवस्था में बदलता है, तो इसे ऊर्ध्वपातन विधि द्वारा अलग किया जा सकता है। ऊर्ध्वपातन विधि क्या होती है? इसमें जब किसी चीज़ को गर्म किया जाता है, दो पदार्थों का मिश्रण गर्म किया जाता है, तो एक उनमें से एक ऐसा गुण रखता है जो बिना द्रव में बदले सीधा गैस में बदल जाता है। तो ऊर्ध्वपातन विधि यही होती है, जब कोई ठोस द्रव में ना बदल के सीधा गैस में बदल जाए, उसे ऊर्ध्वपातन विधि कहते हैं। तो नौशादर और नमक को इसी विधि से अलग किया जाता है। नौशादर सीधा ठोस से गैस में बदल जाता है। अगला प्रश्न, ओजोन है। ओजोन क्या है? अपचायक, ऑक्सीकारक या अपसहसंयोजक या अपचयन। तो ओजोन में आपको पता है ऑक्सीजन के 3 अणु होते हैं, तो ये एक ऑक्सीकारक की तरह काम करता है। तो ओजोन क्या है? एक ऑक्सीकारक है। अगला प्रश्न, एक गेंद को ऊपर फेंकने पर जी का मान क्या होगा? आप सबको पता है जब कोई भी चीज़ ऊपर फेंकी जाती है तो पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण से अपनी ओर खींचता है, यानी विपरीत दिशा में खींचता है, तो ये ऋणात्मक मान होता है जी का। जब कोई चीज़ किसी की विपरीत होती है तो वो ऋणात्मक होती है। तो जब गेंद ऊपर की तरफ फेंकी जाती है, कोई भी चीज़ ऊपर की तरफ फेंकी जाती है, तो जी का मान यानी गुरुत्वाकर्षण केंद्र की तरफ जब खींचा जाता है तो जी का मान ऋणात्मक होता है। अगला प्रश्न, एक एंगस्ट्रॉम बराबर होता है किसके? तो एक एंगस्ट्रॉम होता है 10⁻⁴ माइक्रो के बराबर। एक एंगस्ट्रॉम किसके बराबर होता है? 10⁻⁴ माइक्रो के बराबर। अगला प्रश्न, क्रिस्टला और कोलाइड से भिन्न है, मतलब क्रिस्टलाइट और कोलाम में क्या भिन्नता है? तो आप सबको पता है क्रिस्टल्स जो होते हैं उनके आकार अलग होते हैं, और कोलाइड जो मिश्रण होता है, कोलाइड एक लिक्विड मिश्रण होता है, तो उनमें कणों के आकार बहुत ही सूक्ष्म होते हैं। अकॉर्डिंग टू क्रिस्टल, जो क्रिस्टल्स होते हैं उनके आकार थोड़े से बड़े हो सकते हैं एक कोलाइड के मुकाबले। तो इनका विद्युतीय व्यवहार सेम होता है, कणों की प्रकृति नहीं चेंज होती, विलयता भी सेम होती है, बस परिवर्तन क्या होता है कणों के आकार में। कणों के आकार भिन्न भिन्न हो सकते हैं, क्योंकि क्रिस्टल के कण हम देख सकते हैं बड़े बड़े होते हैं, लेकिन कोलाइड के कण एक लिक्विड फॉर्म में होते हैं जो आसानी से नहीं देख सकते। इनके कणों के आकार काफ़ी सूक्ष्म होते हैं। अगला प्रश्न है, थायराइड ग्रंथि किस आकार की होती है? तो ये मस्तिष्क में पाई जाने वाली ग्रंथि है, आप सबको पता होगा। थायराइड ग्रंथि मस्तिष्क में पाई जाती है, जो एच आकार की होती है, कुछ इस तरह से होती है और बीच में ऐसा कट होता है, तो इसे एच आकार का माना जाता है। तो ये थायराइड ग्रंथि किस आकार की होती है? एच आकार की होती है। अगला प्रश्न है, आरएनए में कौन सा नाइट्रोजनी क्षारक नहीं पाया जाता है? यानी नाइट्रोजनी क्षारक जो आरएनए में पाए जाते हैं, जो आरएनए के घटक होते हैं, तो ये 3 क्या है? आरएनए के घटक हैं, यानी यूरेसिल, ग्वानिन, एडेनिन आरएनए के घटक हैं, और थाइमिन नहीं है। तो यानी नाइट्रोजनी क्षारक कौन सा नहीं पाया जाता है आरएनए में?
में नाइट्रोजनी क्षारक नहीं पाया जाता है। अगला प्रश्न, सभ्यता के परास से अधिक आवृत्ति की तरंगों को कहते हैं। तो क्या कहते हैं? उन्हें कहते हैं पराश्रव तरंगे, यानी वे तरंगे जिन्हें हम नहीं सुन सकते। हमें आप सबको पता होगा 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक हम जो ध्वनि तरंगे उन्हें सुन सकते हैं, और 20 हर्ट्ज के ऊपर जो होती है उन्हें नहीं सुन सकते, और 20 हर्ट्ज से जो नीचे होती है उन्हें अश्रव तरंगे कहते हैं। कि कुछ जानवर जैसे कुत्ता बिल्ली ने सुन सकते हैं, और कुछ जानवर पराश्रव तरंगों को भी सुन सकते हैं। तो सभ्यता की परास से अधिक कौन होती है? पराश्रव तरंग। अगला प्रश्न है, लेड पाइप पीने के पानी को ले जाने के लिए उपयुक्त नहीं होता है, क्योंकि क्या करता है? ये वायु मिश्रित जल के साथ घुलकर विषैली लेड डाइऑक्साइड, यानी विषैली गैस जो लेड डाइऑक्साइड बनाती है, वो जल में मिश्रण होकर लेड डाइऑक्साइड बना लेता है, इसीलिए इसे जल के साथ नहीं प्रयोग किया जाता है। यानी लेड पाइप, जो लेड का बना पाइप होता है, उसे पीने का पानी नहीं ले जा सकता। आपको पता भी है लेड से क्या होता है? अस्थमा होता है। अगर लेड हमारे शरीर में पहुंचता है तो अस्थमा का सबसे बड़ा कारण है, इसी की वजह से अस्थमा होता है। तो अभी आपने रिसेंटली एक न्यूज़ सुनी होगी कि मैगी जो है वो बैन कर दी गई थी, तो उसमें इसी वजह से बैन कर दी गई थी कि उसमें लेड के अणु पाए गए थे। अगला प्रश्न है, किस रोग की रोकथाम टीके के द्वारा नहीं की जा सकती? तो मधुमेह का अभी तक कोई पक्का इलाज नहीं है। अगर ये एक बार हो जाए, इंसुलिन की जब अधिकता हो जाती है या कमी हो जाती है, इन दोनों कारणों से मधुमेह होता है, यानी शुगर होती है, तो इसकी रोकथाम टीके के द्वारा नहीं की जा सकती। इसके लिए आप इंसुलिन के इंजेक्शन लेने पड़ते हैं हमेशा। अगर आपको एक बार डायबिटीज़ हो जाए तो आप पूरी लाइफ इसके लिए इंसुलिन के इंजेक्शन लेने ही पड़ते हैं। तो मधुमेह को टीके के द्वारा नहीं रोका जा सकता। अगला प्रश्न है, ग्लूकोमा निम्न में से किसका रोग है? ग्लूकोमा एक आँख का रोग है, जैसे इसे दूसरी भाषा में काला मोतिया भी कहते हैं। जैसे मोतियाबिंद होता है तो इसे काला मोतिया भी कहते हैं, जो आँख में होता है। ये बेसिकली 40 साल की उम्र के बाद होता है। उन लोगों को ज़्यादा खतरा रहता है जो जिनके पैतृक या उनसे पहले जो उनकी पीढ़ी रही है, उनमें अगर ये रोग हो तो ये ज़्यादा खतरा रहता है कि आने वाली पीढ़ी को हो जाए। तो इसमें क्या होता है कि आँख में काला पड़ जाता है पूरा, तो इसे काला मोतिया भी कहा जाता है। तो ग्लूकोमा किसका? नेत्र का रोग है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि। तो आप सबको पता है मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत है, यानी लीवर सबसे बड़ी ग्रंथि है जो मानव शरीर में पाई जाती है, और पैंक्रियाज, पिट्यूटरी, सलेवरी है इन सब छोटी, तो यकृत ही सबसे बड़ी ग्रंथि है। अगला प्रश्न, शरीर में होने वाली रासायनिक अभिक्रियाओं का नियंत्रण कुछ प्रोटीन करते हैं, उनका नाम क्या है? एंजाइम। तो हमारे शरीर में जितनी भी केमिकल रिएक्शंस होती हैं उस एंजाइम के द्वारा होती हैं। तो जो भी रासायनिक अभिक्रियाओं का नियंत्रण करता है वो सब एंजाइम के द्वारा करता है। अगला प्रश्न है, ध्वनि की चाल अधिकतम होती है। तो आप सबको पता है ध्वनि की चाल सबसे ज़्यादा ठोस में होती है, फिर द्रव में होती है, उसके बाद सबसे कम गैस में होती है। यानी हम जो आपस में बोलते हैं वो सबसे कम ध्वनि की तीव्रता में बोलते हैं, फिर भी इतनी तेजी से सुनते हैं। तो ठोसों में ध्वनि की तीव्रता बहुत अधिक होती है, सबसे ज़्यादा ठोस में ही पाई जाती है ध्वनि की तीव्रता। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा ईंधन तत्व नहीं है? तो यूरेनियम, थायरियम और हीलियम ये सारे तत्व हैं जो प्रकृति में पाए जाते हैं। इरिडियम कोई तत्व नहीं है, इसका मैन्युफैक्चर किया जाता है प्राकृतिक रूप से नहीं बल्कि एक आर्टिफिशियल। मार्स। अगला प्रश्न है, मार्स गैस का रासायनिक सूत्र क्या है? तो CH4, यानी CH4 को ही मार्स गैस कहा जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सारे क्वेश्चन कॉमनली पूछे जाते हैं हमेशा एग्जाम में, तो आप इन्हें अच्छे से पढ़ के जाइए। अगला प्रश्न है, कौन से यौगिक खाना पकाते समय अधिकतम नष्ट हो जाते हैं? तो हम जब भी खाना उबालते पकाते हैं या ज़्यादा तलते हैं खाने को, तो सबसे ज़्यादा विटामिन नष्ट होते हैं। तो जब खाने को पकाते हैं तो सबसे ज़्यादा कमी जिन चीज़ों की होती है सबसे ज़्यादा नष्ट विटामिन हो जाते हैं। वैसे प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट तो रहते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा विटामिन नष्ट होते हैं। प्रश्न, डबल डेकर बस में ऊपर वाले डिब्बे में यात्रियों को खड़े होने से मना किया जाता है। तो खड़े होने से मना क्यों किया जाता है? क्योंकि जब डबल डेकर बस होती है तो उसका ऊंचाई ज़्यादा होती है जबकि लंबाई और चौड़ाई कम होती है। तो जब ऊंचाई ज़्यादा होती है तो गुरुत्व केंद्र उसका
काफ़ी ऊपर होता है। तो जब अगर बस के ऊपरी हिस्से पे कोई खड़ा होगा तो उसका गुरुत्व केंद्र बहुत ऊंचा हो जाता है, जिससे बस लुढ़क सकती है। जब कहीं मुड़ना हो बस को या किसी घुमावदार राउंड लेती है, अगर कोई खड़ा है तो गुरुत्व केंद्र उसका ऊपर होगा, जिससे बस लुढ़क सकती है। इसलिए डबल डेकर बस में ऊपर यात्री को कभी खड़े होने नहीं दिया जाता, हमेशा उन्हें सलाह दी जाती है कि आप हमेशा बैठें। ओके, अगला प्रश्न है टीबी अस्थि कहाँ होती है? तो टीबी अस्थि पैर में होती है, पैर की एक अस्थि है टीबी अस्थि पैर में होती है। अगला प्रश्न है क्वार्ट्ज का रासायनिक नाम क्या? क्वार्ट्ज को क्या कहते हैं? सिलिकॉन डाइऑक्साइड। ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, क्वार्ट्ज के बारे में कई सारे प्रश्न बनते हैं, आप क्वार्ट्ज के सारे क्वेश्चन अच्छे से पढ़ के जाइए। तो इसे सिलिकॉन डाइऑक्साइड कहते हैं। ओके, अगला प्रश्न है दो तंत्रिका कोशिकाओं के बीच खाली स्थान को क्या कहते हैं? तो जो दो तंत्रिका कोशिकाएं होती हैं उनके बीच जो गैप होता है उसे युग्मानुबंध कहते हैं। यानी दो युग्मों को, जब दो युग्म आपस में जहाँ जुड़े होते हैं उसे युग्मानुबंध कहते हैं। अगला प्रश्न है विद्युत बल्ब का तंतु टंगस्टन का बना होता है, क्यों बना होता है? गलनांक कम होता है या बहुत अधिक होता है, उसका प्रतिरोध उपेक्षी होता है। तो क्या होता है, गलनांक इसका बहुत अधिक होता है, इसलिए आप देखते होंगे जब बल्ब होता है काफ़ी गर्म हो जाने के बावजूद भी फूटता नहीं है, क्योंकि उसका गलनांक जो पतला सा तार बल्ब में आपने देखा होगा जो रहता है उसे टंगस्टन कहते हैं। तो वो उस टंगस्टन का गलनांक बहुत अधिक होता है, इतनी हीट के बाद भी वो गलता नहीं और रोशनी करता रहता है, इसीलिए बल्ब में टंगस्टन का यूज़ किया जाता है। अगला प्रश्न सैकरीन का निर्माण कैसे होता है? तो सैकरीन का निर्माण टाल्वीन द्वारा होता है। जब टाल्वीन के अणु टूटते हैं तो सैकरीन का निर्माण होता है। ओके, अगला प्रश्न है कांच की कौन सी किस्म तापरोधी है? तो कांच की कौन सी किस्म ऐसी है जिसपे हीट का प्रभाव नहीं पड़ता है? तो पायरेक्स कांच ऐसे होते हैं जिनमें हीट का प्रभाव नहीं पड़ता है। तो आप सब याद रखिए पायरेक्स कांच क्या होते हैं, जिनपे तापरोधी होते हैं, इन पे हीट का प्रभाव नहीं पड़ता। अगला प्रश्न डीडीटी का पूरा नाम क्या है? तो डीडीटी का पूरा नाम है डाइक्लोरो डाइफिनॉल ट्राइक्लोरो एथिलीन। इसका बेसिकली कीटनाशक के लिए उपयोग किया जाता था, अब इसका उपयोग ज़्यादा नहीं किया जाता है। तो डीडीटी है डाइक्लोरो डाइफिनॉल ट्राइक्लोरो एथिलीन। अगला प्रश्न है किस मच्छर के काटने से डेंगू ज्वर होता है? तो एडीज मच्छर के काटने से डेंगू ज्वर होता है। आपको पता है जब जो बरसात के मच्छर होते हैं जो पानी में पनपते हैं गंदे पानी में, तो उनमें से जब एडीज मच्छर किसी व्यक्ति को काटता है तो डेंगू ज्वर होता है। डेंगू काफ़ी खतरनाक होता है, इसमें लोगों की जान भी जा सकती है, इसलिए मच्छरों से बचें। तो ये साइंस के कुछ क्वेश्चन थे, आई होप आप लोगों को समझ में आए होंगे। तो इस तरह के क्वेश्चन और भी हम आगे भी डिस्कस करेंगे। ग्रुप डी का एग्ज़ाम बहुत ही पास है, 17 तारीख से एग्ज़ाम होने वाले हैं, बहुत अधिक समय नहीं बचा, आज 12 तारीख हो गई। तो आप लोग जितनी से ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं प्रैक्टिस करते रहिए। आई होप आप सबको ये सब अच्छा लगा हो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो शेयर करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं हूँ आशीष, बाय बाय।